अरे भैया जल्दी करो ना। हाँ मैडम कर रहा हूँ 2 मिनट। भैया थोड़ा इसको भी बना दो ना प्लीज। इसको बनाना है? हाँ तब किसको बनाना है? वैसे आपने ये गाड़ी कब ली? अभी कल रात को ही। तो मैडम ऐसा एक दिन में क्या बिगड़ गया इस गाड़ी में? अरे इसमें ब्रेक नहीं मिला है। गाड़ी में ब्रेक नहीं है? हाँ। क्या बहन जी कौन बोला गाड़ी में ब्रेक नहीं होता? ब्रेक मारने आना चाहिए। वही ना। अच्छा तो कैसे ब्रेक मारते हैं जरा दिखाओ। क्या मैडम आपको ब्रेक नहीं मारने आ रहा? अब देखो ये मैडम कितना अच्छे से ब्रेक मारेंगी।